हम लोग हमारा स्लाइड्स सारे ड्राई हो चुके हैं, तो इसे हम लोग अब स्टेनिंग करना है। तो स्टेनिंग करने से पहले हम लोग प्रिपेयर इसे हम लोग रखेंगे अच्छी तरह से स्लाइड को स्टेन करने के लिए। और उसके बाद स्प्रिट लैम्प की सहायता से हम लोग थोड़ा से उसे फिक्स कर लेंगे, हीट करके हम लोग फिक्स कर लेंगे। तो 1 to 2 टाइम्स या 1 to 3 टाइम्स इस तरह से हम लोग हीट कर लिए हैं। हीट करने के बाद हम लोग जो स्टेनिंग होता है, एक जेडन होता है जिनलेंसन और एक होता है फ्लोरेसेंस। तो हम लोग कर रहे हैं फ्लोरेसेंस स्टेनिंग, और इसमें हम लोग सबसे पहले डालते हैं 0.1% ओरामाइन सॉल्यूशन। जो भी स्लाइड में हमारे स्मेयर है उस स्मेयर के ऊपर ही इसे हमें डालना है। स्मेयर को कवर करना है, पूरा स्लाइड को नहीं। इस ओरामाइन सॉल्यूशन को हम लोग 20 मिनट्स रखेंगे। हो गया है। अब हम लोग प्लेन वाटर से, टेप वाटर से क्या करेंगे, जो ओरामाइन सॉल्यूशन था उसको हम लोग धीरे से प्लेन वाटर डाल के इसे वॉश कर लेंगे। ये हमने कर दिया। अब इसमें से जो वाटर है उसको हम लोग स्लाइटली इससे जो वाटर है उसको निकाल देंगे। उसके बाद हम लोग 0.5% एसिड अल्कोहल डालेंगे। ये 3 मिनट्स के लिए हम लोग डालेंगे। इसे भी स्मेयर के ऊपर ही डालना है। हमने 1 मिनट छोड़ दिए। 1 मिनट के बाद फिर हम लोग प्लेन वाटर से वॉश करेंगे सारे स्लाइड्स को। फिर से सेम प्रोसेस, जो वाटर है उसे हम लोग स्लाइड्स से हटा लेंगे। जीरो 0.5% एसिड अल्कोहल के बाद हम लोग 0.5% पोटासियम परमैंगनेट को डालेंगे, और इसको हम लोग 1 मिनट रखेंगे। इसको भी हम लोग स्मेयर के ऊपर कवर करेंगे, स्मेयर को कवर करेंगे, स्लाइड को नहीं। फिर से हम लोग अभी 1 मिनट हो गया है। अब हम लोग परमैंगनेट सॉल्यूशन को प्लेन वाटर से वॉश कर देंगे इस तरह से। ध्यान रहे कोई भी स्मेयर जो है वो हटे ना, पर बड़ी ही धीरे धीरे हम लोग वाटर का यूज करेंगे लाने के लिए। ये हमारा हो गया है। अब हम लोग स्मेयर को लेकर के अच्छी तरह से स्लाइड स्टेन और अब हम लोग इसे छोड़ देंगे आधा घंटा, जब तक ये ड्राई ना हो। ड्राई होने के बाद इसको हम लोग माइक्रोस्कोप में देखेंगे।